राम राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक नए वीडियो पे। मैं हूं ओम गोस्वामी और आप देख रहे हैं मेरे चैनल ओम गोस्वामी टेक। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप फेसबुक चलाते हैं गाइस, अभी के टाइम पे कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है कि जो फेसबुक की स्टोरी है, अगर हम उसको प्ले कर रहे हैं तो गाइस वहां पे हमको आवाज ही नहीं आ रही। गाइस बता दूं, बहुत सारे दोस्तों के साथ ये दिक्कत आ रही है। मेरे भी स्टोरी में दिक्कत आ रही थी गाइस। जब मैं किसी की स्टोरी प्ले करता था उसमें से साउंड ही नहीं आता था। गाइस क्या दिक्कत आ रही थी, मैंने तो अपनी स्टोरी की जो दिक्कत आ रही थी उसको फिक्स कर लिया है। और गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैंने ये स्टोरी के साउंड वाली दिक्कत को फिक्स किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखना, आपको भी समझ आएगा। गाइस चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, आपको वहीं पर समझाऊंगा कि किस तरह से आपने स्टोरी के साउंड को फिक्स करना है। तो आ जाता है मोबाइल की स्क्रीन पे। दोस्तों मैं आ चुका हूं मोबाइल के स्क्रीन पर। आपको यहीं पे बताऊंगा कि जो आपके फेसबुक पे साउंड प्रॉब्लम की दिक्कत आ रही है उसको किस तरह से आपने सोल्व करना है। बहुत ही इजी स्टेप है, जिसको आप फॉलो करते हो तो गाइस आपको जो साउंड प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा कुछ ही मिनटों में। गाइस बहुत ही आसान वीडियो होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना। मेरे में भी ये दिक्कत आ रही थी और मैंने भी अपनी इस दिक्कत को सोल्व कर लिया है फिलहाल तो। और गाइस आपकी भी दिक्कत यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। बस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक ग्रुप पे और अपने इंस्टाग्राम ग्रुप पे सभी जगह पे सेंड कर दीजिए। गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ज्यादा टाइम ना लगाते हुए। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको अपना फेसबुक यहाँ पे खोल के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं अपना फेसबुक खोल लिया। गाइस यहाँ पे चेक करो, यहाँ पे देखिए जैसे कि मान लीजिए जो स्टोरी लगी हुई है इसको मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ। ਰਹਿੰਦਾ ਰੌਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੋਨ ਚੱਕਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਹੀ यूं तो है तू नन भरी दुनिया। तो गाइस यहाँ पे चेक करो, जो मेरी वॉल्यूम है वो पूरी तेज है और मेरे फोन में यहाँ पे आवाज भी आ रहा है। मतलब कि जो मेरी स्टोरी यहाँ पे दिख रही है इसमें यहाँ पे आवाज भी सुनाई दे रहा है हमको। मतलब कि मैंने यहाँ पे अपनी दिक्कत को सोल्व कर ली है। जो मेरा साउंड प्रॉब्लम का दिक्कत आ रहा था उसको मैंने यहाँ पे सोल्व कर लिया है कुछ ही मिनटों में। और गाइस आपको भी यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरह से आपने सोल्व करना है। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहला आपने काम क्या करना है, गाइस यहाँ से आपने चेक करना है कि जो आपका वॉल्यूम है, जो आपका साउंड है यहाँ से कम तो नहीं हो गया, इसलिए यहाँ से बढ़ा लेना आपने। क्या होता है कई बार यहाँ से ये कम हो जाता है तो इसको आपने यहाँ पे फुल कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे फुल करके रखा हुआ है और यहाँ पे देखिएगा इस यहाँ पे मेरी यहाँ पे देखिए स्टोरी की जो आवाज है वो पूरी फुल यहाँ पे आपको सुनाई देगी। और गैस यहाँ पे आपने कुछ ऐसा सेटिंग करना है जिससे गैस आपकी भी स्टोरी की यहाँ पे आवाज आपको सुनाई देगी अगर अभी नहीं सुनाई दे रही है। तो गैस सबसे पहला काम करना है कि अपनी वॉल्यूम को यहाँ पर चेक कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर चेक कर लिया वॉल्यूम को बढ़ा के। इसके बाद गैस आपने क्या करना है, इसको आपने बंद कर देना है। जैसे कि फेसबुक का जो एप्लीकेशन है इसको आपने यहाँ से बंद कर देना है। यहाँ पे अपना प्ले स्टोर खोल लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना प्ले स्टोर खोल लेता हूँ। यहाँ पे मैंने प्ले स्टोर खोल लिया और यहाँ पे हमने सर्च करना है फेसबुक। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ फेसबुक, ये देखिए पहले नंबर पे फेसबुक आ गया। और क्या होता है कि यहाँ पे देखिए अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले क्या करना है, हमने इसको अपडेट कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ। देखिए थोड़ी देर का यहाँ पे टाइम लगेगा और कुछ ही मिनटों में यहाँ पे ये अपडेट हो जाएगा बहुत ही ईजी तरीके से। गाइस हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे चेक करो, थोड़ी देर का वेट करने के बाद जो मेरा फेसबुक है यहाँ पे अपडेट हो चुका है और यहाँ पे देखिए ओपन का ऑप्शन आ गया। गाइस यहाँ पे क्या करना है, बस दूसरा काम आपने क्या करना है, अपने फेसबुक को चेक कर लेना है कि अपडेट तो नहीं मांग रहा है। तो प्ले स्टोर में जाके सिंपल सा उसको अपडेट कर लेना है। फिर यहाँ पे क्या करना है, इसको बंद कर देते हैं। दो काम हो गए हमारे। अब तीसरा काम हम करते हैं। गाइस यहाँ पे अपने फोन की सेटिंग खोल लेंगे और सेटिंग खोलने के बाद गाइस हमने इसको ऊपर की तरफ स्लाइड करना है और ऊपर की तरफ स्लाइड करना है। तो गाइस यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स, या फिर आप में यहाँ पे देखने को मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। तो गाइस आपने इसको खोल लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे खोल लिया। तो गाइस यहाँ पे देखिए सी ऑल पे क्लिक करते हैं। तो गाइस जितने भी फोन में आपके यहाँ पे ऐप इंस्टॉल होंगे सभी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे सीरियल वाइज। आपने क्या करना है, आपने इसमें अपना फेसबुक ढूंढ लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे ढूंढ लिया मेरा फेसबुक, यहाँ पे हमने क्लिक करना है। इसके बाद गाइस हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। हमने क्या करना है, पहले नंबर पर गाइस यहाँ देखिए फोर्स स्टॉप लिखा हुआ है, हमने इस पे क्लिक करना है। बस इतना करने के बाद गाइस यहाँ पे देखिए ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस हमने क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है स्टोरेज एंड कैचे का। हमने क्या करना है, सिंपल से इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लियर कैचे करना है। यहाँ पे देखिए क्लियर कैचे हो गया और यहाँ पे क्लियर स्टोरेज पे हमने क्लिक करना है। जैसे क्लियर स्टोरेज पे हम क्लिक करते हैं गाइस यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, हम इस पे डिलीट पे क्लिक कर देते हैं। तो गाइस मेरा यहाँ पे क्लियर कैचे भी हो चुका है और यहाँ पे क्लियर स्टोरेज भी हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ से बैक आ जाएंगे और यहाँ पे इसको मिनिमाइज कर देते हैं। तो गाइस यहाँ से मिनिमाइज करने के बाद मतलब कि आप अपने सेटिंग से यहाँ पे बाहर आ जाओ।
बाहर आने के बाद गाइस क्या करना है, जो आपका पावर बटन है उसको आप लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो गाइस यहाँ पे देखिए रीस्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है। तो आपने क्या करना है, अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद गाइस जो आपके साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी, जो आपके स्टेटस में जो आपका साउंड का दिक्कत आ रहा था, यहाँ पे 100% है कि जो है वो ठीक हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीका था। और इस वीडियो को उन सभी दोस्तों को भेजो जिनको की साउंड प्रॉब्लम दिक्कत आ रही है फेसबुक पर, उनकी भी हेल्प हो जाएगी। इस तरह की छोटी छोटी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं सिर्फ आपके लिए बनाता हूं, बहुत ही मेहनत से बनाता हूं। इसलिए वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना। गाइस आज की वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद जो आपको दिक्कत आ रही थी, आपकी जो स्टोरी है फेसबुक की उसमें से आवाज नहीं आ रहा था, तो आवाज आना स्टार्ट हो गया होगा। और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई तो वीडियो को एक लाइक कर दो, एक प्यारा सा कमेंट कर दो। इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो सिर्फ आपके लिए बनाता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना, जिसको ये दिक्कत आ रही होगी उसकी हेल्प हो जाएगी। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम। और गाइस वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, देख सकते हो कितना ज्यादा पसीना हो रहा है, आपको बता दूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइस बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाता हूं। गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।